हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस आज मैं अनबॉक्सिंग भी करूंगा और ड्राइंग भी बनाऊंगा। सो इस वीडियो को एंड तक बनी रहिएगा। सो पहले तो इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। ये रहा, इसके भीतर में ही है राइट। सो ये रहा। सो गाइस अभी मैं ड्राइंग करूंगा। सो स्टार्ट करते हैं। तो चलो ड्राइंग की कार्रवाई स्टार्ट करते हैं।